इंजन को नीचे उतारने लगे हैं। मज़ीद इंजन को खोल के आपको दिखाएंगे। इंजन को खोल दिया गया और मसला भी आपको बताना ज़रूरी है ताकि जब आपके साथ इस तरह से हो आपको पता चल सके कि इस नुकसान से किस तरह से बच सकते हैं। तो इसका करेंगे ऑयल प्रेशर चेक। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद हबीब, आप मेरा चैनल देख रहे हैं हबीब मैकेनिक। आज हम आपको दिखाएंगे मज़दा T3500 का इंजन। तो इसका एक ये मसला हो गया है, इसमें आवाज़ आ रही है। एक तो आवाज़ मैं आपको बता दूं किस तरीके से आई है। इनके बकौल ये गाड़ी वाले कहते हैं कि आवाज़ जो है पहले कुछ ऐसा आवाज़ थी, फिर ऐसा ऐसा से आवाज़ बढ़ती गई है। तो इंजन को स्टार्ट करवाएंगे, स्टार्ट करवा के इसकी आवाज़ चेक करेंगे, आपको भी चेक करवाएंगे। स्टार्ट करने से पहले वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना ताकि हमारी हौसला अफजाई हो। जैसे कि मैंने आपको चेक करवा दिया, आवाज़ बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। इस वजह से गाड़ी को जो है ज़्यादा देर स्टार्ट नहीं रखना। तो फ़िलहाल के लिए इसका ऑयल चेक करते हैं, जो कि सबसे पहले ऑयल चेक करना चाहिए, कहीं इसमें ऑयल तो कम नहीं हो रहा। तो वैसे इन्होंने कहा है कि ऑयल पहले कम हो गया था, तो फिर हमने दोबारा से ऑयल जो है इसका पूरा कर दिया था। अभी तो ऑयल का लेवल बिल्कुल ठीक है, पूरा ऑयल है। तो इसकी वजह क्या बनी कि ऑयल पहले क्यों कम हो गया था? वो कहते हैं बहुत ज़्यादा कम हो गया था। तो नीचे की तरफ से मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें लीकेज बहुत ज़्यादा है और ये देख सकते हैं नीचे से तो पूरा इंजन ही भरा पड़ा है ऑयल से। तो यही जो ऑयल की लीकेज होती है ये एक ना एक दिन बड़ा नुकसान दे देती है, जिस तरह से अभी इसमें हो चुका है। तो ये चीज़ें आपको दिखाने का मेरा मकसद होता है कि आप इन चीज़ों का ख्याल किया करें, क्योंकि ये छोटे से मसले की वजह से इतना बड़े मसले हो जाते हैं। ये देखें, ये अभी भी नीचे गिर रहा था ऑयल। जैसे कि मैंने आपको इसकी आवाज़ सुनवा दी थी, आवाज़ जो है वो पिस्टन की नहीं आ रही। अगर पिस्टन की आवाज़ होती या फिर इंजन गर्म हो जाता तो उसकी वजह से इसमें बैक कंप्रेशन भी होना था, जो कि बैक कंप्रेशन नहीं है। इसमें प्रेशर नहीं बन रहा। जब हमने टैपर्ड कवर का ढकना खोला था इसमें प्रेशर नहीं बन रहा था। तो फ़िलहाल के लिए हम इसका ऑयल निकालने लगे हैं। तो खोलते हैं नीचे से चैम्बर, फिर आपको परफेक्ट दिखाएंगे इसमें मसला क्या निकलता है। तो वीडियो आपने मुकम्मल ज़रूर देखनी है। और चैनल पे अभी तक न्यू हैं, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर देना। इसी तरह हम वीडियो लाते रहते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके, जब तक हम चैम्बर इसका खोल लेते हैं। ठीक है, चैम्बर खुल चुका है और इसमें हमने देखना है कोई कचरा वगैरह तो नहीं है। तो अगर मैं आपको दिखा सकूं, ये देखें, ये बहुत ज़्यादा जो है चैम्बर में कचरा है और इस कचरे की वजह से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं किस चीज़ का मसला है। तो नीचे की तरफ से चल के मैं आपको दिखाता हूँ। तो मुझे तो क्रैंकशाफ्ट का बेरिंग का मसला लग रहा है। तो यहाँ पे ये ऊपर वाला भी चैम्बर खोलना पड़ता है तो ही सारे जो बिगन है वो नज़र आते हैं। फ़िलहाल के लिए हमें नज़र आ चुका है कौन से बिगन का मसला है। जो आखिरी लास्ट नंबर है 4 नंबर, उस बिगन का मसला है। ये आप प्ले देख रहे हैं, साइडों पे जो प्ले है तो इसी की वजह है। ये जो 4 नंबर, ओके, ये गर्म हो गया है। आप देख सकते हैं जब ये पीस सीज होता है ना तो फिर ये गर्म हो जाता है। इंजन को नीचे उतारने लगे हैं, मज़ीद इंजन को खोल के आपको दिखाएंगे। माशाल्लाह इंजन को खोल दिया गया और नीचे की तरफ से आप देख सकते हैं दोनों ही इसके चैम्बर हमने खोल दिए हैं। एक सिल्वर का होता है, एक दूसरा होता है, आपको पता होगा। ये सामान इसका खुला पड़ा है, ओके। यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ।
और आसानी से जो है मतलब अगर आप बिगन नहीं भी खोलते तो आपको अंदाज़ा हो सकता है कि इसका कौन से नंबर का मसला हो चुका है। हमें आवाज़ भी पीछे की तरफ से आ रही थी और मसला भी पीछे की तरफ से हुआ है। इनको पहले आप गौर करें, ये देखें, ये हल्के वाइट हैं, ठीक है। और आगे अगर हम ये देखें, ब्लैक नहीं है, ओके। और यहाँ से ये भी ब्लैक नहीं है और ये ब्लैक है, ओके। तो इसको आप देखें, ये देखें, इसी का मसला है। और ऐसे अगर आप देखें, ये देखें, ये ऐसे भी हिल रहा है। मैंने आपको चेक करवा दिया था। और इसको खोलते हैं, देखते हैं क्या मसला है। और सबसे बड़ी बात, ये क्यों ऐसे हुआ है, ये चीज़ भी हमने देखनी है इंशाल्लाह। तो बिगन को खोल लेते हैं। 4 नंबर बिगन का मसला है। तो ये इसका बिगन खोल दिया गया है। देखते हैं पीस कंडीशन, निकल जा भाई। बिल्कुल जो है यहाँ से घूम चुका है। और यहाँ पे ये देखना है कि ये बहुत ज़्यादा अगर घूमा है, घूमता रह गया है, मतलब इसमें कनेक्टिंग रोड में, तो कनेक्टिंग रोड भी इसका बदली करना पड़ सकता है। फ़िलहाल के लिए तो यहाँ पे नज़र आ रहा है। यहाँ पे इसकी कंडीशन देख लें आप, बहुत ज़्यादा ढीला हो चुका है, बहुत ज़्यादा। तो खोलते हैं मज़ीद इसको, इसकी वजह क्या है ये भी बताएंगे इंशाल्लाह। तो ये जी क्रैंक शाफ्ट खोल दी गई है। और यहाँ से अगर हम चेक करते हैं, बाकी क्रैंक जो है तकरीबन ठीक नज़र आ रही है। फ़िलहाल के लिए ये मज़ीद खरादिया के पास जाएगी तो उन्होंने साइज़ इसका चेक करना है। तो अगर ढीला हुआ तो बाकी भी टर्न करवानी पड़ सकती है या फिर ये चेंज करनी पड़ सकती है। और ये वाली जो है ये बहुत ज़्यादा ढीली हो चुकी है। आप देखें इसको, इस साइड पे किनारी भी आ चुकी है। तो मुझे नहीं लगता यही क्रैंक शाफ्ट चल जाए, तकरीबन लग सकता है कि न्यू डालनी पड़ जाए। यहाँ से आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा ढीला हो चुका है पीस। इसका जो बेयरिंग है बहुत ज़्यादा ढीला हो गया। और ये चीज़ को लाजमी देखना ज़रूरी होता है, कहीं यहाँ पे तो ढीला नहीं हो गया, नहीं तो फिर आपको कनेक्टिंग रोड भी बदली करना पड़ सकता है। ये खैर बहुत ज़्यादा इसका मसला नहीं हुआ, यहाँ से इसकी काटर टूटी ज़रूर है और ये बहुत ज़्यादा घूमी नहीं है। अगर ये घूमती तो यहाँ पे निशान आ जाने थे, जो कि निशान नहीं है इसके कट के। तो ये नंबर भी बिल्कुल सामने हैं और स्टैंडर्ड क्रैंक शाफ्ट है। यहाँ पे भी नंबर नज़र आ रहे हैं, नहीं तो फिर यहाँ से ये ढीली हो जानी थी। कनेक्टिंग रॉड भी ज़रूरी था बदली करना। तो अभी कनेक्टिंग रॉड इसका तकरीबन ठीक है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि आप भी कनेक्टिंग रॉड को लाजमी चेक करें। ऐसा नहीं कि दोबारा से आप ये काम करके फ़िट करवा दें तो शायद वाली बात है दोबारा से ये पीस घूम जाए। ये इसका ऑयल पंप है, तो इसको देखना ज़रूरी है। जब भी ये काम करें ऑयल पंप को लाजमी चेक करें। और इस तरह से जब भी मसला हो जाए तो ज़्यादा गाड़ी को ना चलाएं। आवाज़ है फ़ौरन से रोक दें और इंजन खुलवा दें, आपका इंजन बच सकता है। अगर आप ज़्यादा चलाएंगे तो बड़ा नुकसान होने के चांस हैं। अब यहाँ पे मसला भी आपको बताना ज़रूरी है ताकि जब आपके साथ इस तरह से हो आपको पता चल सके कि इस नुकसान से किस तरह से बच सकते हैं। 1 नंबर, तकरीबन इसका ऑयल प्रेशर लो हुआ है। अब ऑयल प्रेशर कौन कौन सी वजह से लो हो जाता है ये बताना भी आपको ज़रूरी है। फर्स्ट टाइम वैसे इस गाड़ी का मैं आपको बता देता हूँ इसका क्या हो गया था। इसका तो नीचे से लीकेज थी, लीकेज होने की वजह से ऑयल कुछ कम हो गया था। जब ऑयल कम हुआ है तो इसमें ऑयल प्रेशर लो हो गया। जब ऑयल कम हो जाता है तो नीचे की तरफ से जो जाली होती है जहाँ से ऑयल पंप ऑयल खींच रहा होता है, वहाँ से गाड़ी हिलने की वजह से, मतलब है गाड़ी जब हिलती है आगे जा रही होती है तो उस टाइम पे ऑयल थोड़ा बहुत हिलता है। उस टाइम पे नीचे से हवा आ जाती है, मतलब है ऑयल पंप सही खींच नहीं पाता जब ऑयल कम होता है। तो इस तरह से कुछ हो गया था। तो जब ऑयल कम हो जाएगा साफ ज़ाहिर है कि ऑयल प्रेशर भी लो होने के चांस हैं। और ये जो है ये लास्ट में लगा हुआ है, 4 नंबर है। यहाँ तक ऑयल जब प्रेशर लो हो जाता है तो वहाँ तक ऑयल जो है वो स्लो पहुँचता है। इस वजह से इस तरह से मसले हो जाते हैं। अब
फ़र्ज़ किया आपकी गाड़ी के साथ अलग अलग से मसले कौन से हो सकते हैं। पहला नंबर, ऑयल पंप काम छोड़ जाए, या फिर ऑयल पंप का वाल का मसला हो जाए, या फिर ऑयल में कचरा आ जाए, या फिर आपका ऑयल फ़िल्टर चोक हो जाए, या फिर ऑयल फ़िल्टर लीकेज हो जाए, या फिर इस तरह से हो गए ऑयल आपका सही ना हो, तो भी इस तरह से मसले हो सकते हैं। या फिर इंजन गर्म हो जाए। उस बहरहाल ऑयल के मामले में आपने ज़रूर ध्यान करना है, जब भी आपकी ऑयल लाइट ऑन हो जाए तो आपने देखना है इसकी वजह क्या है। फ़ौरन से इंजन को बंद कर देना है, पहले ऑयल लाइट का मसला हल करना है, फिर जो है आपने इंजन को स्टार्ट करना है, ताकि आप इस नुकसान से बच सकें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना, ताकि आपको न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। ये आ चुकी है जी माशाल्लाह क्रैंक शाफ्ट इसकी अपनी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, क्रैक भी थी, 2 जगह से क्रैक थी, वजह से न्यू क्रैंक आ चुकी है। तो है तो लोकल कंपनी की, ओरिजिनल तो नहीं है, पर फौरी तौर के लिए गुजारा चल जाता है। ओके, तो करते हैं फिटिंग मुकम्मल। तो ऑयल डालने लगे हैं, तो हमने सेफ्टी के लिए आपने भी करना है, कोशिश करनी है जब भी इंजन खोलें फिट करें उसके बाद, तो पहले तो आपने नॉर्मल ऑयल डाल देना है। तो कुछ देर स्टार्ट करने के लिए, आधा घंटा स्टार्ट करने के लिए ऑयल निकाल दें, ऑयल भी निकाल दें और फिल्टर भी चेंज कर दें। तो उसके बाद जो डालना है ऑयल, मतलब ओरिजिनल कंपनी का, जो भी आप डालना चाहें अच्छी कंपनी का, तो वो डाल सकते हैं। फिर जो है आपने इंजन को रनिंग भी करनी है और चलाना भी वही ऑयल है, ताकि मिट्टी वगैरह, डस्ट वगैरह जो भी है अंदर की तरफ से, कुछ सफाई की तरफ से कुछ रह जाता है, वो भी निकल जाए। अभी हम नॉर्मल ऑयल डालने लगे हैं, बहुत ज़्यादा भी नॉर्मल नहीं डालना, बरल थोड़ा सा अच्छे वाला। तो माशाल्लाह इंजन फिटिंग हो चुका है। इस तरह से आप ऑयल का ख्याल करते हैं ना, तो इसी तरह कूलेंट का भी ख्याल किया करें। कूलेंट ओरिजिनल कंपनी का ही डाला करें, और कूलेंट डालना ज़रूरी है। हमने ऑयल गेज भी लगा रखी है, तो इसका करेंगे ऑयल प्रेशर चेक। गाड़ी को स्टार्ट करके हमने कुछ देर के लिए स्टार्ट किया है इसको, तो कुछ चेकिंग वगैरह हमने कर ली है। तो अभी आपको दिखाते हैं इसका ऑयल प्रेशर कितना है। कुछ इंजन गर्म भी हो गया है, मतलब फुल ठंडा नहीं है। ऑयल जब ठंडा होता है उसका प्रेशर ज़्यादा होता है, ऑयल जब गर्म हो जाता है तो उसका प्रेशर कुछ कम हो जाता है। तो करते हैं स्टार्ट। तकरीबन जब भी इंजन नया करें कोशिश करें ऑयल गेज लगा लें, ताकि आपको पता चल सके कि इसका प्रेशर कितना है। तकरीबन माशाल्लाह ठीक है, ऑयल प्रेशर 2 के करीब है स्लो में, 2 से कम है, 2 बर से कम है, तो बरल करीब है, तो बिल्कुल ठीक है। एक्सीलेटर देने पे 3, 3.5, 4 पे चला जाएगा। हमने ज़्यादा एक्सीलेटर नहीं दिया क्योंकि क्रैंकशाफ्ट न्यू डाली है, इस वजह से। तो कुछ देर के लिए रनिंग करेंगे, तो फिर जो है ज़्यादा एक्सीलेटर देंगे और चलेगी गाड़ी। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इसमें कुछ भी आपको सीखने को मिला हो, वीडियो को लाइक भी कर देना है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। चैनल पे नहीं हुआ है, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर देना, ताकि आपको हर वीडियो की अपडेट मिल सके। अभी के लिए ओके, अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।